एक मिनट स्टॉप स्क्रोलिंग। ये मिथ हर इंसान को डैमेज कर रहा है कि ज़रा सा कफ एंड कोल्ड हुआ नहीं, ज़रा सा फीवर हुआ नहीं कि चलो एंटीबायोटिक ले लेते हैं। कफ एंड कोल्ड जाएगा तो अपने टाइम से, बट एंटीबायोटिक डैमेज कर चुका है। हाय एवरीवन, मैं हूँ डॉक्टर अंजलि। एक्चुअली कफ एंड कोल्ड होता है वायरस से और आप ले रहे हो एंटीबैक्टीरियल, तो ये ठीक तो नहीं ही होना है। सो एवरी फीवर, एवरी कफ एंड कोल्ड नॉट इक्वल टू एंटीबायोटिक। सब्सक्राइब मी फॉर मोर मेडिकल फैक्ट्स एंड अपने गूगल डॉक्टर को रिटायर कर दो।